السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. اور ان کے پاس جب اللہ تعالیٰ کی کتاب ان کی کتاب کو سچا کرنے والی آئی، حالانکہ پہلے یہ خود اس کے ذریعے کافروں پر فتح چاہتے تھے، تو باوجود آ جانے اور باوجود پہچان لینے کے پھر کفر کرنے لگے، اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو کافروں پر. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 89 ہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد عرب کے اندر موجود یہود کا ذکر کیا کہ یہود جب کبھی مشرکین سے گفتگو کرتے، بحث کرتے، تو ان کو دھمکیاں دیتے ہوئے کہتے تھے کہ دیکھو آخری رسول آنے والے ہیں اور ہم ان کے ذریعے تم پر غالب آ جائیں گے. جب آخری رسول آ گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تو ان کو سب سے زیادہ جلن، حسد اس بات کا ہوا کہ یہ آخری رسول ہم میں سے کیوں نہیں آئے، یعنی بنو اسرائیل میں سے کیوں نہیں آئے، یہ تو بنو اسماعیل میں آئے. تو اب مارے حسد اور جلن کے وہ کفر کرنے لگے. تو اسی کا ذکر ہے کہ اللہ کی لعنت ہو کافروں پر. قرآن اللہ کی طرف سے نازل شدہ کتاب ہے، اور وہی فرشتہ جبرائیل علیہ السلام جو دوسرے انبیاء کے پاس وحی لے کر آتے تھے، انہی کے ذریعے قرآن مقدس نازل ہوا. قرآن اللہ کی مقدس کتاب ہے، اور جبرائیل علیہ السلام جو سارے نبیوں کے پاس اللہ کا پیغام لے آتے، انہی کے ذریعے قرآن مجید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا. یہ قرآن پچھلی تمام آسمانی کتابوں کی تصدیق اور تائید کرتا ہے، اور سابقہ آسمانی کتابوں میں، سابقہ رسولوں کی زندگی میں اس قرآن اور پیغمبر اسلام کی آمد کی پیشین گوئی ہے کہ آخری کتاب آئے گی، آخری رسول آئیں گے، آخری دین، آخری پیغام، ساری چیزیں الگ الگ انداز میں ملتی ہیں. یہود کیا کرتے، جو عرب کے اندر یہود تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے، نبی بنائے جانے سے پہلے، مشرکین سے جب حجت کرتے، بحث و تکرار کرتے، تو کہتے کہ دیکھو تم کافر مشرک ہو، ہم اہل کتاب ہیں، آخری رسول آنے والے ہیں. یعنی اتنی بات کا وہ اقرار کرتے کہ ہماری کتابوں میں ہے کہ آخری رسول آئیں گے اور ہم ان پر ایمان لا کر ان کے ذریعے تم پر غالب ہو جائیں گے. جھگڑا کہاں سے ہوا، کفر کہاں سے کیا انہوں نے؟ آخری رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بنو اسماعیل میں سے بھیجا. ان کا انتظار یہ تھا کہ وہ بنو اسرائیل میں سے آئیں گے. اب اسی پر وہ اختلاف کر بیٹھے، جاننے پہچاننے کے باوجود انہوں نے کفر کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح پہچانتے تھے، اس طرح اللہ نے فرمایا کہ الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، جن کو ہم نے کتاب دیا ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے ہی پہچانتے ہیں جیسے آدمی اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کو پہچانتا ہے. لیکن مارے حسد اور تعصب کے انہوں نے ایمان کو قبول نہیں کیا، نبی پر ایمان نہیں لائے اور کفر کر بیٹھے. تو اللہ نے کہا کہ فلعنت اللہ علی الکافرین، کافروں پر اللہ کی لعنت. حق سچ کو جان کر کے مارے حسد اور تعصب کے کفر کر رہے ہیں، اللہ کی لعنت. تو اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، بنو اسرائیل جو عہد نبوی میں موجود تھے عرب کے اندر، مدینہ کے اندر، وہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلاتے تھے، اور یہ آیت انہی کے سیاق میں، اسی تناظر میں نازل ہوئی ہے. دوسرا مسئلہ، قرآن کریم میں جو کچھ ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے، کسی اور کا کلام نہیں ہے. بعض انگریزی میڈیم کی جو کتابیں ہیں، سی بی ایس ای بورڈ کی ایک کتاب تھی جو پڑھائی جاتی تھی بعض اسکولوں میں،
उसमें एक साहब ने दिखाया कि देखिए कुरान के बारे में लिखा है, कुरान एक मुकद्दस किताब है जिसको हज़रत मोहम्मद साहब ने रमज़ान के महीने में लिखा। ये गलत चीज़ है, या तो सिलेबस तैयार करने वालों ने तासुब की वजह से ऐसा लिखा होगा कुरान की अहमियत को कम करने के लिए, या लाइल्मी और जहालत की वजह से ऐसा किया होगा। दोनों सूरतें हो सकती, लेकिन अब चूंकि अंग्रेज़ी में किताब है, बोर्ड ने तैयार किया है, पढ़ाई जाती है दुनिया में, कुरान करीम को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखा नहीं है। यही तो उसका मौजज़ा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे और फिर ये कलाम अल्लाह ने आपको दिया, कि कोई ये सोच ना सके, शुबह ना कर सके कि अपनी तरफ से लिखा होगा, पढ़ा होगा। ये सबसे बड़ा मौजज़ा है कुरान का कि उम्मी रसूल पर इस किताब को नाजिल किया। तीसरा जो मसला साबित होता है इस आयत से, कुरान करीम अल्लाह का कलाम है, नाजिल शुदा है और ये कुरान गैर मखलूक है। कलाम इलाही का जो वर्क है, पेपर है, ये जाहिर सी बात है कंपनी में बना है, छपाई सियाही प्रेस की है, लेकिन कलाम पैगाम अल्लाह का है, ये गैर मखलूक है। जैसे लोग कहते हैं ना, जब हर चीज़ फना होगी तो कुरान भी फना हो जाएगा, नहीं, अल्लाह का कलाम नहीं हो। जिस तरह अल्लाह की ज़ात बाकी रहेगी उसी तरह अल्लाह का कलाम भी बाकी रहेगा। औराक ख़त्म होंगे, स्याही ख़त्म होगी, जल्द ख़त्म होगी, पेपर ख़त्म होगा, लेकिन कलाम इलाही ये गैर मखलूक है और ये बाकी रहने वाली चीज़ है। चौथा मसला, एक तफसील है कुरान के मखलूक गैर मखलूक का, अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के वाक़यात में इसका जिक्र आता है, किसी मौके से इंशाल्लाह इसकी वजाहत की जाएगी। यहाँ चंद जुमलों में कि अल्लाह का कलाम है, गैर मखलूक है, इसके लिए फना नहीं, ये बाकी रहने वाली चीज़ है। चौथा मसला, अल्लाह की किताब की खूबी यह है कि ये किताब इस उम्मत के लिए जहाँ उतरी है वही पिछली सारी किताबों की तस्दीक करती है, सारे नबियों की दावत की तस्दीक करती है, उनके पैगामात की तस्दीक करती है, उनकी किताब उनके मिशन की तस्दीक करती है। मुसद्दिकल लिमा मअहुम, कितना प्यारा कलाम है, यानी किसी एक कौम के लिए है ही नहीं ये कलाम, पूरी दुनिया इंसानियत के लिए, पूरी कायनात के लिए है, ये इसकी खूबी है। पांचवा मसला, बनू इसराइल पर अल्लाह ने हुज्जत कायम कर दी अंबिया पर ईमान लाने के लिए कि देखो ये तुम्हारी किताबों की रोशनी में, तुम्हारे रसूलों की तालीमात की रोशनी में ये आखिरी किताब है, ये आखिरी रसूल है, ईमान लाओगे तो हिदायत पर रहोगे, अल्लाह की मर्ज़ी और जन्नत पाओगे, कुफ्र करोगे तो लानत बरसेगी और जहन्नम में जाओगे। तो इस तरह इतमाम हुज्जत के कोई उज्र बाकी ना रहे। छठा मसला, बनू इसराइल यहूदी एक हासिद कौम थे, इस दौर के भी यहूदी हसद करने वाले हैं। हसद क्या था, पहले तो वो इंतजार करते थे, वकानू मिन क़ब्ल यस्तफ़तिहूना अलल्लज़ीना कफ़रू, कि इस रसूल के जरिए कुफ्फार पर गलबा और फतह हासिल करना चाहते थे। लेकिन जब रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनू इस्माइल में से आए तो सबसे ज़्यादा दुश्मनी और हसद बनू इसराइल ने किया। तो बनू इसराइल यानी यहूदी, आज के जो भी यहूदी हैं अहद नबवी के यहूदी, इनका हसद जलन उम्मत मुस्लिमा से वाज़े है। अम यहसुदून अन्नास अला मा आताहुम अल्लाह मिन फ़ज़ली, अल्लाह ने अपने फजल से नवाजा है, अल्लाह की नवाजिश पर यह हसद करते हैं। और हसद कितने ख़तरनाक है, कितने ख़तरनाक है, अल्लाह ने कहा कि वद कसीरुम मिन अहल किताब लौ यरुद्दूनकुम मिन बाद ईमानकुम कुफारन हसदन मिन इंद अनफुसहिम मिन इंद अनफुसहिम मिन बाद मा तबयन लहुमुल हक। अहले किताब के दिल की तमन्ना और चाहत ये है कि ईमान लाने के बाद तुमको भी मारे हसद और जलन के काफिर कर दें। हक वाज़े है उनके सामने, लेकिन वो चाहते हैं कि जैसे वो गुमराही पर हैं सब लोग गुमराह रहे। तो उनका हसद ईमान वालों से, मुसलमानों से, रसूल की तालीमात पर चलने वालों से। ये अहले किताब यानी यहूद नसारा का हसद पहले भी था और आज भी है। सातवां मसला, बनू इसराइल का यानी अहले किताब का, यहूद नसारा का जो हसद था ये दुश्मनी की वजह से था। हक को जानने के बावजूद दुश्मनी ये थी कि रसूल हम में से क्यों नहीं भेजे गए। आठवां मसला,
कोई शख्स अगर हक को न जाने और दूसरा जानता है तो जानने के बावजूद ठुकराने वाला और न जानते हुए ठुकराने वाला, दोनों के मामले में फ़र्क है, दोनों की सज़ा में फ़र्क है, दोनों को कुफ्र में फ़र्क है। एक जाहिल आदमी नहीं जानता, दूसरा जानबूझ के ठुकराता है, उसकी सज़ा बहुत ज़्यादा है। फलम्मा जाअहुम मा अरफू, सब कुछ वो जानते थे, तो अल्लाह ने उनकी पूरी नफ्सियात और तफसील को जिक्र किया कि जानने पहचानने के बावजूद उन्होंने कुफ्र किया। नौवां मसला और आखिरी मसला, अल्लाह की लानत यूं ही नहीं आती है, जानबूझ करके इनकार करना, ठुकराना, लोगों में शर फसाद फैलाना। तो कहा कि फलअनतुल्लाह अलल काफिरीन, काफिरों पर अल्लाह की लानत, सिर्फ उन्हीं पर नहीं जो उनके रास्ते पर चलेगा, जो उनका साथ देगा, जो उनके तरीक़े को इख्तियार करेगा, सब पर अल्लाह की लानत। तो इस आयत से चंद मसाइल साबित हुए कि किस तरह से बनु इसराइल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले तमन्ना करते थे, मुशरिकीन से बहसो तकरार में आपका जिक्र करते, जब आप तशरीफ़ लाए तो सबसे बड़े हासिद और जालिम वही हो गए। अल्लाह से दुआ कि अल्लाह ताला हमें हक को पहचान कर उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आज उम्मत मुस्लिमा में कितने ऐसे लोग हैं कुरान को, सुन्नत को, हक को पहचानते हैं, लेकिन वो हक उनके मिजाज का नहीं है, उनके पीर साहब ने उसकी ताईद नहीं की है, उनके बड़ों ने उस पर कुछ रहनुमाई नहीं की है, जानने के बावजूद खामोश रहते हैं। ये बड़ा ख़तरनाक मामला है। अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाहुम्मा अरिनल हक हक्का वर्ज़ुक़ना इत्तिबाअह वअरिनल बातिला बातिला वर्ज़ुक़ना इज्तिनाबह। नाज़रीन किराम, सूरह बकरा की आयत नंबर 89 के बाद इंशाअल्लाह अनकरीब हम आपकी खिदमत में आयत नंबर 90 के साथ हाजिर होंगे। जब तक के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए, इजाज़त दीजिए। जज़ाकुमुल्लाह खैर, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।